भाव से निवेदन है, बैठ जाइए। एक बार जय घोष करें मैया के नाम की। बोलिए कालका मैया की। देखिएगा भक्तों, माँ ने रक्त बीज का वध कर दिया, माँ का क्रोध शांत नहीं हुआ, माँ सृष्टि का विनाश करने लगी। सृष्टि का विनाश देखते ही सभी देवता भग गए। बाबा भोलेनाथ के पास पहुंचते, स्वयं बाबा भोलेनाथ माँ काली के रास्ते में आकर लेट जाते हैं। उसी समय का ये दृश्य, माँ दुष्टों का संहार करते हुए चली जा रही थी। दुष्टों के साथ साथ माँ सृष्टि का विनाश करने लगी। स्वयं बाबा भोलेनाथ माँ काली के रास्ते में आकर लेट जाते हैं और हृदय से माँ का पैर भगवान से तो बच्चे सिर पर पड़ता है और माँ की लाज दिखने निकल आती है। उसी समय का ये दृश्य, आइए बारी बारी से सही भटकाएं, माँ काली का खाली कपड़े करें और माँ का क्रोध शांत करें। माँ 2 मिनट का समय। आइए बहनों भाइयों, हम आपके गांव गली मोहल्ले में लेकर आए हैं